Help me for 100K subscriber. Help me for 100K subscriber. दोस्तों यहाँ पर मेरे सामने है ब्रदर का MFC 7360 मॉडल का प्रिंटर है, ठीक है, मल्टी फंक्शन प्रिंटर है। और इसमें प्रॉब्लम क्या है हम देखेंगे, ठीक है। यहाँ पर हम इसको ऑफ करेंगे एक बार, ठीक है। मैं ऑफ करता हूँ, पावर को ऑफ कर दिया। पावर को ऑफ करने के बाद यहाँ पर पावर को ऑन करता हूँ और यहाँ पर इसका आवाज़ सुनिए किस तरह का देता है। जब रनिंग होता है तो यहाँ पर किस तरह का आवाज़ देता है ये देखिए, इस तरह का ये आवाज़ देता है और हमारा प्रिंटर रेडी हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर प्रिंटर भी रेडी हो जाता है और आवाज़ भी इस तरह से देता है। तो यहाँ पर हम किसमें दिक्कत हो सकता है, कहाँ पे इसका प्रॉब्लम है। ये वाला की यहाँ पर नहीं, यहाँ पर नहीं प्रेस हो रहा है। तो यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर रेडी हो चुका है हमारा प्रिंटर। और यहाँ पर मैं एक बार कॉपी करता हूँ, लेकिन ये वाला की यहाँ पर नहीं हो रहा है, प्रेस नहीं हो रहा है। ये कॉपी वाला की जो होता है नहीं प्रेस हो रहा है, ठीक है। ये टैक्स में जा रहा है, स्कैन मोड में जा रहा है। और यहाँ कॉपी वाला, यहाँ पर इसका स्विच भी खराब है, ठीक है। ठीक है, मैं छोड़ता हूँ, इसको छोड़ता हूँ। और इसका जो मेनू में होता है, मेनू में जाकर हम यहाँ पर जो इसका रिपोर्ट होता है उसको हम प्रिंट करेंगे, ठीक है। क्या दिखाता है यहाँ पर रिक्वेस्ट ऑनर का ऑप्शन दिखा है, इसको भी एक बार रीसेट कर देता हूँ, ठीक है। इसको हटा देता हूँ। मेनू में जाएंगे और यहाँ पर हम यहाँ पर प्रिंट रिपोर्ट है, इसको ओके करेंगे। और यहाँ पर यूज़र सेटिंग है, यूज़र सेटिंग पे ओके करेंगे और यहाँ पर स्टार्ट दबा देंगे, ठीक है। यहाँ प्रिंट आता है कि नहीं आता है, यहाँ पर पेपर है कि नहीं, पेपर है, ठीक है। देखिए यहाँ पर इस तरह का सामान दिया, लेकिन यहाँ पर पेपर नहीं निकाला है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर पेपर खींचा ही नहीं है, ठीक है। देखिए यहाँ पर पेपर है, लेकिन यहाँ पर पेपर खींचा ही नहीं है। तो हम अब इस कंडीशन में हम इसको क्या करेंगे, ठीक है। इस कंडीशन में हम इसको पावर को ऑफ करेंगे, पावर को ऑफ कर दिया। और फटाफट से हम यहाँ पर क्या करेंगे कि साइड वाला कवर है, साइड वाला कवर को हम खोलेंगे।
यहाँ पर भी देखेंगे हम ये ठीक है कि क्या है ये। यहाँ पर पावर को लगाता हूँ और यहाँ पर देखता हूँ क्या है। अब यहाँ पर किस तरह का आवाज आता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए हमारा ये जो हीटिंग सेक्शन का हिस्सा है वो नहीं है, यहाँ पर मूव हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर हीटिंग सेक्शन का हिस्सा है वो नहीं हो रहा है। यहाँ पर एक बार और मैं इस तरह से कर देता हूँ, पावर को ऑफ कर दिया और फिर से पावर को ऑन करता हूँ, ठीक है। यहाँ पर हम देखते हैं, यहाँ पर हमारा कोई गियर और कोई भी यहाँ पर मूव नहीं हो रहा है, ठीक है। तो हम इस कंडीशन में क्या करेंगे, किसको चेक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ भी हमारा मूव नहीं हो रहा है, कुछ भी गियर नहीं चल रहा है, कुछ हीटिंग सेक्शन नहीं चल रहा है, कुछ भी नहीं चल रहा है। तो हम यहाँ पर क्या देखेंगे, क्योंकि हमारा यहाँ पर मोटर ने यहाँ पर किसी को भी नहीं मूव कर रहा है, ठीक है। तो हम यहाँ पर देखेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हम फटाफट मोटर को खोलते हैं और मोटर को निकालने वाला जितने भी स्क्रू है सब कुछ खोलते हैं। और उसको खोलने के बाद यहाँ पर हम उसको निकालेंगे मोटर वाला हिस्से को, और यहाँ पर हम दिखाते हैं कि इस तरह से इसको क्या करना है और यहाँ पर किस में दिक्कत है, ठीक है। तो दोस्तों हम देखेंगे और उसको खोलने के बाद यहाँ पर दिख जाएगा प्रॉब्लम क्या है और किस तरह का प्रॉब्लम है। और ये वाला जो साउंड आ रहा है जो, और इस तरह का साउंड क्यों आ रहा है वो भी देखेंगे, और क्यों गियर सभी गियर यहाँ पर मूव नहीं हो रहा है, ठीक है। सब कुछ हम देखेंगे, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने निकाल दिया इस गियर का ये पूरी टोटल हिस्से को मैं निकाल दिया। और यहाँ पर देखिए तो हमारा जो ये मेन मोटर का गियर है ये अभी ख़त्म हो चुका है दोस्तों, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर मैं थोड़ी सी आपको मैं जैसे दिखाता हूँ। ये देखिए ये हिस्सा है, ये पूरी तरह से यहाँ पर ख़त्म हो चुका है। तो इसको हम मोटर ही को चेंज करना होगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर इसमें लगने वाला जो गियर होता है वो हमारे पास नहीं है।
मोटर है, हम मोटर को रिप्लेस करेंगे। यहाँ पर ये देखिए मेरे पास ये है, ये वाला मोटर है, तो इसको हम चेक करेंगे। ठीक है, इसको मैं निकालता हूँ। ये देखिए वाला गियर को मैं निकालता हूँ, और ये वाला गियर निकाल के बाद यहाँ 3 स्क्रू है यहाँ पे, और ये 3 स्क्रू को हम यहाँ पर इस तरह से काटेंगे। ठीक है, एक स्क्रू ले हैं, निकाल दिया मैंने। इसको निकालने के बाद इसको देखिए यहाँ पर कितना बदलाव हो रहा है। पूरी तरह से इसका जो गियर है यहाँ पर कुछ भी नहीं है। ठीक है, इसी की वजह से यहाँ पर इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा है, तो हम उसकी जगह इसको डालेंगे। इसका यहाँ पर थोड़ा गंदा है, इस गंदे को हम हटाएंगे थोड़ी सी। यहाँ पे देखिए मैं इसको लगा दिया ये मोटर को, तो हम इसको लगाएंगे। ठीक, लगा दिया। लगाने के बाद अब हम इसको यहाँ पर निकाल दिया। अब हम यहाँ पर ऊपर वाला गियर इसी बनाएंगे।
ये देखिए यहाँ पर इतने कर दिया और इतने करने के बाद हमको हम इसको टेस्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने यहाँ पर सब कुछ फिट कर दिया, इसका जो गियर है सब कुछ यहाँ पर फिट कर दिया। तो उसके बाद हम यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर पावर लगाने के लिए, पावर लगाने के बाद यहाँ पर किस तरह का यहाँ पर प्रॉब्लम दिखा रहा है, ठीक है। पावर में लगाता हूँ, पावर लगा दिया और हमारा मशीन यहाँ पर पता ही नहीं होता है, पेपर तो है इसको डालना है। तो देखिए हमारा मशीन यहाँ पर रन हो चुका है, ठीक है। यहाँ पर हमारा मशीन रन हो गया और यहाँ पर मैं इसका जो रिपोर्ट है वो प्रिंट करता हूँ एक बार, किस तरह करता है प्रिंट रिपोर्ट, यूजर सेटिंग और स्टार्ट दबा दिया। और किस तरह का करता है हम देखेंगे, ठीक है। यहाँ पर सभी कवर नहीं लगाए हैं, इसीलिए यहाँ पर प्रिंट क्वालिटी अभी यहाँ पर अच्छी तरह से नहीं है, ठीक है। यहाँ पर अच्छी क्वालिटी नहीं है अभी।